हेलो गाइस, वेलकम बैक टू आवर यूट्यूब चैनल खुराफाती माइंड्स। आज हम खेलेंगे ग्रैनी चैप्टर 2। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों, इसी तरह के गेम प्ले वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियोस को लाइक कीजिए और शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ, और कमेंट में बताइए कि आपको ये गेम कैसी लगती है। पहला दिन हमारा इस घर में। हमारा प्लेयर एकदम गहरी नींद से उठ चुका है। यहाँ से आएगा बुड्ढा, वो शायद। यहाँ देखते हैं। मैंने आवाज कर दी, फोटो गिरा के आवाज कर दी। ये बुड्ढा यहाँ सो रहा था। ओ, दोनों देख लिए मेरे को। मार देंगे। बट बच गया। एकदम अजीब तरीके से हंसता है वो। तो दोस्तों, वो ट्रैप लगा के गई है ग्रैनी। वो कुछ भी करती है हमें पता तो चले ही जाता है। बस ये पता करना है कि ट्रैप लगाई तो लगाई किधर है। इस सीढ़ियों में लगाई होगी या ऊपर लगाई होगी। कहाँ लगाई भाई ट्रैप? अच्छा, तो वहाँ लगाई है, यानी ऊपर सब क्लियर है। तो मैं ऊपर जाऊंगा। शिट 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 शिट, देख लिया बुड्ढा, देख लिया। दोस्तों, ग्रैनी भी ऊपर गई, ग्रैंड पप्पा भी ऊपर है। दोनों ऊपर ही हैं शायद। आई माँ, आवाज हो गया, आएगी वो बुड्ढी, आएगी। ये आई। आ गई। मैं अंदर आ जाता हूँ। चेक करते दोस्तों। हाँ, ओके, स्पार्क प्लग मिल गया है। देख लिया उसने, लेकिन कोई दिक्कत की बात नहीं है। आजा। नहीं आएगी दोस्तों, वापस चल जाएगी। वहाँ रुक गई है क्योंकि वो Here I am। दोस्तों, मेरे को एक ही डर लग रहा है कि मैं नीचे जाऊं और बुड्ढा ना आ जाए नीचे वापस बोट के पास। नहीं आएगा। बी पॉजिटिव। फटाफट से जाओ, फटाफट। आज फिक्स नहीं है दोस्तों कि हमें कौन सा स्केप करना है। जो स्केप हो जाए हम वही कर लेंगे, बस हो तो जाए। ओके, तो टेंशन की बात ही नहीं है। वो रेडियो बजा रहे हैं वहाँ किचन में, ओवन के पास। ओके, ट्रैप यहाँ लगा है।
अरे देख लियो भैया, कभी तो जाने दे दे, कभी जाने नहीं देती। आजा आजा आजा, क्या कर लेगी देख लूँगा मैं भी। छूट जाऊँगा बेड के नीचे, पकड़ भी नहीं पाएगी ज़िंदगी भर। आजा आजा आजा, यहीं जा रहा हूँ मैं। अजीब तरीके से हंसता है जो भी है वो। तो दोस्तों वो ट्रैप रख के गई है, कोई टेंशन नहीं, टेंशन नहीं। ओके जा जा, ऊपर जा जा जा, एकदम साइड से जाऊंगा। ओके दोस्तों, उसने दो दो ट्रैप रख दिए, एक तो गायब। दोनों ऊपर ही है, कंफर्म। हाँ दोस्तों, जा रही थी, अभी बुड्ढा आया है, अपने सिक्योरिटी रूम से बाहर जा रहा है। अभी रैनी आएगी क्योंकि दोस्तों वो ट्रैप डोर खुलने की आवाज़ आ चुकी है। कंफर्म ग्रैनी आएगी ही आएगी। नहीं आई, अब मैं वहाँ पहुँचूँ तब तक मत आइयो। ओके, हमें गैसोलीन मिल चुका है, यानी मेरे हिसाब से हम करेंगे बोट स्केप, क्योंकि हमें स्पार्क प्लग मिल गया, गैसोलीन मिल गई। सो कोई नहीं कोई नहीं, अभी कुछ नहीं करना है दोस्तों, हमें सिर्फ ऐसे उठना है, बाहर जाना है। वो अपने पेट के पास गई जब तक कि हमें जाना है, ट्रैप को ध्यान में रखते हुए नीचे जाने फटाफट। हम भर देंगे कैन दोस्तों। चलो दोस्तों, अभी तक तो हम कामयाब हो ही रहे, अब बस चाहिए हमें एक बोट स्टीयरिंग व्हील, बोट स्टीयरिंग व्हील जो भी। तो भाई मैं निकलूँ और यहाँ मत होइयो। तो दोस्तों मैं उन्हें कंफ्यूज करूँगा। आवाज़ की अब आएंगे। गई, एक तो गया अपना, दूसरा भी। और भाई जाना तू, भाई मत देखना मत देखना मत देखना मत। तो दोस्तों वो बुड्ढा तो गया नीचे, और बस ये पार हो जाए एक बार। सो दोस्तों ओके, उसने हमें देख लिया। बुड्ढा भी आता ही होगा, उसकी पेट उसको बुलाई। आ गए दोस्तों हम एकदम चकमा देते हुए। ओके, हमें बोट की भी मिल चुकी है, बहुत मस्त बात है दोस्तों, ये तो बहुत ताबड़तोड़। 。
चेक कर लेते हैं एक बार। वेपन की मिल गई, दोनों का एक बार गेम बजाएंगे। जा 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 नीचे जा। उसने ये ट्रैप रखा। भाई एकदम यहाँ पर रखती है पागल, जाने का थोड़ा जगह तो दे दिए करे। माँ आ रहे, ऊपर आ रहे, बुड्ढा रहे। बस एक बार वो निकले यहाँ से और फिर हम जाएंगे नीचे। आता ही होगा बस। ये देखिए जा रहे, जा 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 भाई तू जा। चलिए चलिए दोस्तों, सफलतापूर्वक आ गए हम। खोलेंगे, लेंगे शॉट गन। लोडेड, अब आएगी पक्का। तू आ ग्रैनी, बस एक बार आ, तू आई। उसका पेट उसको बुलाया, नहीं आएगी। आजा बेटा आजा, बताता हूँ भैया। ग्रैनी ग्रैनी आ जाओ ग्रैनी बाहर, मौत खड़ी है, काल खड़ा है तुम्हारा। ले आवाज हुई है भी, आ तो रेहाना। भाई मतलब झेला दिए हैं, आ ही नहीं रही है। पेट ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, मैं ज़्यादा इम्पोर्टेंट हूँ। गई दोस्तों, टपका दिया। आ तेरे पेट भरता हूँ, आजा तो, आ तो जा। कहाँ है कतई, बाहर निकलो तो धप्पा मत कर दियो। शिट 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 शिट, मैंने ये गड़बड़ कर डाली। भाई आजा दोस्तों, भुड्डा कहीं दिख ही नहीं रहा। आजा आजा आजा, ये भाई मैं यहाँ पर हूँ। ओके दोस्तों, तो वो नीचे से भी मार सकता है। मर गए हम, पता ही नहीं था मेरे को तो। कोई टेंशन की बात नहीं है दोस्तों, फुल्ली लोडेड गन एकदम निकलती ही पड़ी हुई है। मारेंगे ऐसा ऐसा मारूंगा ना दोनों की को कि 2.5 मिनट तक नहीं उठ पाओगे। ओके, तो ये गैसोलीन कैन है। भाई ला तो मेरी गन। चलो तो यहाँ से मारेगा ना, तो फटका देता हूँ ना अभी ऐसा। आओ आजा, यहाँ आजा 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 बेटा आजा, तू भी आजा ग्रैंड पप्पा।
यहाँ होगा पक्का। ये देखिए वो बुढ़ा ही है। मर चल। अभी सिक्योरिटी की दे मेरे को, चल दे। दोनों की लाशें पड़ी है लावारिस जैसे। कोई दिक्कत नहीं, अब बस खुल जाएगा ये। ओके, हमें बोट स्टीयरिंग की ज़रूरत है दोस्तों। बस सेफ की मिल गया। सेफ की के अंदर से बस पैडलॉक की मिल जाए तो मौज आ जाएगी। 2 बंदूक की गोलियां पड़ी यहाँ पर भी। ओके, तो अब हम जाएंगे लेने के लिए अपना सामान अंदर का। ओके, डोर हैंडल, चलो कोई नहीं, कुछ तो मिला। अब भाई मेरे इसको लगा दे। लग गया लग गया। अभी दोस्तों कभी भी टाइम हो सकता है, तो हम एक बार अपना गन ले लेंगे वहाँ से और बंदूक लोड करेंगे। लोड करने के लिए चाहिए गोली, और गोली है यहाँ पर। ओके दोस्तों, कटिंग प्लायर मिल गया, कटिंग प्लायर मिल गया। ओके, तो अब तो दोस्तों कोई टेंशन ही नहीं। इसको यहाँ फेंकेंगे और जाएंगे, गन लेंगे, बंदूक लेंगे अपनी। भाई तुम लोग जिंदा मत हो जाना, धप्पा मत कर दियो पीछे से। कटिंग प्लायर्स, चलो अभी ऊपर का काम किया जाए। ओवन में पड़ी है हमारी, यहाँ बस स्टीयरिंग व्हील मिल जाए। ओके, बोट स्टीयरिंग, बस अब एक पैडलॉक की चाहिए और हमारा स्केप हो जाएगा फिनिश। ओके, पैडलॉक की, कमॉन पैडलॉक की, डक्ट टेप, हेलीकॉप्टर स्केप तो नहीं करेंगे कंफर्म। ये दोस्तों हमें यहाँ पर मारना होगा और ये मरा। ऊपर नहीं आ सकते दोनों। सो दोस्तों कोई टेंशन नहीं, जाएंगे खोलेंगे उसको। ओके दोस्तों, सब हो गया हमारा। पैडलॉक की, सैडलॉक की सब मिल गई। क्या किस्मत है, आज तो हम डोर स्केप कर बोट स्केप करके ही रहेंगे। हम लोग को मिल गया है, गैसोलीन लगा दिया हमने, स्पार्क प्लग लगा दिया। ये भी मिल गया हमें। वाह, क्या है ना दोस्तों, मजा आ गया, मौज आ गई आज तो। अब हम दोस्तों नीचे एक एक बार मार दे दोनों को, और नीचे से ओवन में से बोट की फेंकेंगे। यहाँ बोट स्टीयरिंग लेकर जाएंगे, फिट करेंगे, पैडलॉक से उसका दरवाज़ा भी खोल देंगे अपन। मर, तू मर बेटा, मर यहीं पे, मर मर मर। सो दोस्तों अभी तक हम कामयाब है, बस एक बार ही वो भी आ जाए बुड्ढा। आजा बुड्ढे आजा, आना आना प्लीज़, आना यार, आना। मर बेटा। जाएंगे दोस्तों फटाफट ऊपर, यहाँ डालते हैं गन को अपनी। अरे सॉरी सॉरी, एक्साइटमेंट में मैं क्या कर रहा हूँ। आज तो करके ही रहेंगे बोट स्केप। बार बार डोर निकल रहा है इधर। मेरे प्लान वैसे डोर स्केप का था, लेकिन कोई बोट स्केप के लिए तो बोट स्केप ही कर लेंगे, इसमें क्या है। ओ भाई, आज तो पता नहीं इतना टाइम वेस्ट हो रहा है ना। जाना नीचे, जाना। ओ भाई जा जा, ओ चल जा। हो गई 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 दोस्तों, अब पैडलॉक की फेंकना है।
कूदना है यहीं पर। ये तो पिद्दू सी तो चीज है। पता नहीं दोस्तों क्या हो गया। गई गई गई, मैं भी चलता हूँ। गन लोड करते फटाफट से एक बारी। गन की गोलियां तुम कहाँ हो? तो दोस्तों गोलियां तो मुझे नीचे बेसमेंट में ही मिलने वाली हैं। ये देखिए 2 ठो गोलियां मिल गई। यही रखते गन को, एक बारी फटाफट से जाएंगे और पहले लेकर आ जाते हैं। जिंदा मत होना, बस एक चीज़ तो लगा लेने दो भाई। निहत्था आदमी हूँ मैं, कुछ है ही नहीं। नहीं तो दोस्तों अचानक से आ जाते, धप्पा कर देते आकर। ओके तो दोस्तों हो गया सब। बस चाहिए पैडलॉक की, वो भी नहीं लेंगे, दोनों धप्पा कर देंगे नहीं तो अपन को। पहले एक एक बार गेम बॉय जाएंगे दोनों का और फिर लेंगे। यहीं पर वेट करते हैं दोस्तों। सो ग्रैनी तो आ गई अपनी। मर। ओ भाई तू भी आजा आजा आजा। ओ आ गया आ गया आ गया आ गया आ गया। ओके दोस्तों हो गया, हमारा काम हो गया। इस बार कंप्लीट करके रहूँगा, चलना हटना। हो गया हो गया हो गया हो गया, सब हो गया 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 सब हो गया। पैडलॉक किसे खोल, जल्दी हटना हटना भाई। हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया हो गया। बस अब चाहिए 1 से पैडलॉक बोट की, और फिर हमारा बोट स्केप कंप्लीट। चल भाई यहीं रह तू। चलो दोस्तों हम कामयाब हो जाएंगे मेरे हिसाब से तो। बाय दादा दादी, दोबारा उम्मीद है कभी भी मुलाकात ना हो। ओके मिल गई मिल गई मिल गई। चलो अब हम भाग जाएंगे, बस एक बार नीचे पहुंच जाएं। चलो चलो चलिए चलो। बाय बाय ग्रैनी ग्रैंडपा, बाय बाय, दोबारा कभी मुलाकात ना हो। सो दोस्तों फाइनली हमारा बोट स्केप हो गया। हाँ दोस्तों कैसे भी कर लिया हमने, दोनों घूरते रह गए। सो दोस्तों होप यू एंजॉयड दिस वीडियो। इसी का हम दोनों डोर स्केप और हेलीकॉप्टर स्केप दोनों का लाएंगे एपिसोड। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ। तो तब तक के लिए गुड बाय एंड स्टे होम स्टे सेफ, क्योंकि दोस्तों कोरोना वायरस फैल रहा है और जान है तो जहाँ है। तो घर में रहिए और देखते रहिए हमारा चैनल।